नमस्कार। यदि छोटा बच्चा जब सोता है और उस समय खर्राटे की आवाज आती है तो उस कंडीशन में होम्योपैथी में एक मेडिसिन है, नाम है मेजेरियम। आप 30 पावर की दवा होम्योपैथिक फार्मेसी से ला सकते हैं और डेली सुबह को 1 ड्रॉप मेडिसिन आधा कप पानी में आप डेली सुबह को दे सकते हैं। आप देखिएगा ये जो बच्चों में ये जो खर्राटा आ रहा है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा। होम्योपैथी अपनाएं, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।